देखिए वो पानी बहुत जबरदस्त हुआ है। अचानक से पूरी रोड चली गई। ये तो रोड ही गई, कोई गाड़ी नहीं रही, एक सेकंड का दूर अचानक से आ गई। बहुत किस्मत, बहुत रोड टूट गई, पूरी रोड टूट भाई साहब रोड भी नहीं बन सकती अभी, ये रोड भी नहीं बन सकती अभी ये पाइन से के पास है। जबरदस्त। ये तो पता नहीं कब तक ठीक हो। ये तो कहाँ ठीक होती है? ना नहीं ठीक होती है। ये तो अंदर, फिर भी अंदर को पत्थर भी कितना है और रोड भी कैसे बनेगी यहाँ से? रोड तो बनना बहुत मुश्किल है अभी इसका। ये पैंस के पास पूरा रोड टूट गया, पूरा पहाड़ आगे गिर होने गया। से बच गया काफी। अभी जस्ट 2 मिनट, बस सिर्फ 2 मिनट। मुझे तो लगा ऊपर से कोई गाड़ी गिर गई। मैंने भी ये लगाया, पोल तक नीचे आ गया। तो करंट का भी खतरा है यहाँ तो। नहीं करंट तो हो गया होगा, लाइट काट दी होगी। और आ सकता है वैसे, अभी खतरा है इसमें। कोई गाड़ी थी तो नहीं ना भाई? नहीं गाड़ी नहीं है, गाड़ी का तो पता गाड़ी निकल गई यहाँ से। क्या पता कोई ऐसा तो नहीं था। उधर को जाना खतरा है। 1 सेकंड जो निकल गई। अभी और वहाँ दरारें हैं, अभी आ सकता है नीचे, का फर्क रहा। अभी आ सकता है, वो भी आ सकता है। वो देखो पूरी पैंस के पास ये रोड पूरी। भाई साहब, और गया भी कितने नीचे है भाई, कितने पेड़ तो गिर गया। पोल भी नीचे चला गया। ये देखो, ये पेड़ कितने, यहाँ तो रिस्क तो है ही यार। गाड़ी हरी तो निकली यार। यहाँ से तो जा भी नहीं सकता कोई, अभी पैदल भी नहीं जा सकता है। अभी और गिरता है, अभी और गिरेगा, वहाँ से दिख रहा है वो। कोई गाड़ी हाड़ी तो नहीं। गाड़ी हट जाओ यार, हट जाओ। अभी और आएगा मुझे लग रहा है। कोई गाड़ी हाड़ी तो नहीं गिरी। गाड़ी नहीं गिरी है, गाड़ी नहीं गिरी है। किस्मत से यार बच के। मैं जस्ट पीछे, मैं तो आराम से चला भाई, गाड़ी